ये लाइन के ठीक यहाँ पे आपको इस 2 फिंगर से प्रेशर देना है, ठीक है। ये हाथ माथे पे आएगा और इस तरह से जैसे हम ताइक्वांडो करते हैं ना, इस हिसाब से आपका ये प्रेशर यहाँ पे अप्लाई होगा। अब इसके बाद क्या करना है, आपको ये हाथ यहाँ पे स्टेबल कर देना है और ये हाथ से हल्का सा पुश करना है, 1 2 1 2। अगर सामने वाला कंप्लेंट कर रहा है कि पेन आ रहा है, तो आपको समझ जाना है कि क्या है, C1 में उसको प्रॉब्लम है, ठीक है। बहुत सिंपल है। सबसे पहले हाथ को इस तरह से रखना है, ध्यान मुद्रा में हम करते हैं ना, बस उसको ओपन कर देना अंगूठे को। क्यों ओपन करना है? क्योंकि उसका स्पोनियस प्रोसेस होता नहीं है, लेकिन वो स्पोनियस प्रोसेस आपके बीच में आना चाहिए। अगर आप C1 का पिक्चर देखेंगे, मैं आपको इमेज दिखाता हूँ C1 का।